नमस्ते आंटी जी। नमस्ते जी। आपका नाम? सेवती। कहाँ से हैं आप? सोलन से। तो आपको इससे पहले क्या क्या प्रॉब्लम थी? प्रॉब्लम तो बथेरी थी जी, कहीं पेट खराब था, कहीं गठिया था। हाँ जी। हाँ। तो आपको इसको इस आपके इसके ऊपर आपका कितना खर्चा आया होगा? जो आपने पहले दवाइयाँ तो ली होंगी ना इसके लिए? हाँ जी, बथेरी ली दवाई से तो बहुत। अच्छा जी, तो कितना खर्चा आ गया आपका पहले? तो खर्चा मेरे ख्याल 2.5-3 लाख तो आ ही गया होना। अच्छा हाँ। जी, और आप जब से ये यूज कर रहे हो तो आपको क्या क्या बेनिफिट हुए? अब तो बहुत फर्क है मेरे को। एक तो मेरे जोड़ों में दर्द कम है। हाँ जी, हाँ हाँ। जी। और दूसरे जैसे मेरा पेट खराब रहता था ना, और पेट ठीक है, वैसे मेरे को पेट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ जी, हाँ। हाँ जी। अच्छा जी, और आपके घर में और कौन यूज कर रहा है इसको? मेरे पति कर रही। अच्छा जी, उनको क्या प्रॉब्लम थी? उनको जी खांसी। अच्छा जी, तो हाँ। कितने ठीक हैं वो? अब तो काफी ठीक है, ऐसे मतलब इतनी नहीं होती, रात को बीच बीच में तो हो जाती, तरह से नहीं होती जैसे पहले थी। पहले तो बहुत सारे साल रात रहती थी। अच्छा जी, तो आप जैसे आप इसको यूज कर रहे हो, आपको फायदा हो रहा है, हाँ तो जी। जो आपको देख रहे हैं आप उनको बोलना चाहोगे इसके लिए कि आप ये यूज करें? हाँ जी ठीक है, और क्या, जब फर्क पड़े तो यूज करनी चाहिए, इसका में क्या है। अच्छा जी, ठीक है जी, थैंक यू।